हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं फिर से एक वीडियो को लेके आया हूँ। आज मैं रिपेयर करूँगा म्यूज़िक होम थिएटर। मेरे साथ वीडियो में बने रहे। जैसे कि आपने देखा, इसमें साउंड प्रॉब्लम आ रही है, हम इसे रिपेयर करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहे। हमारी जो है साउंड आईसी ख़राब है और एक दो कैपेसिटर फटे हुए हैं। हम इसे चेंज करेंगे। इसमें जो आईसी लगी है 7294, ये हमारी साउंड आईसी इसमें लगी है। और जो इसके कैपेसिटर है, इसका जो वर्क है वो वॉल्यूम आउटपुट का वर्क करता है। हमारा जो कैपेसिटर 35 वोल्ट 4700 UF, ये हमारा वॉल्यूम आउटपुट का वर्क करता है। हमने साउंड आईसी और हमारे जो कैपेसिटर फटे हुए थे वो लगा दिए हैं। अब हम इसे चेक करते हैं। हमारा जो स्पीकर है वो पूरी तरह से तैयार है। आइए हम इसे चेक करते हैं।
Bluetooth mode. Connected. USB driver mode.